जय हिंद मास्टर कुशन सिंह न्यू ईयर वाचिंग RS बाबू। तो आज डेट हो चुकी है 28 जून। तो देखते हैं 27 जून का न्यूज़पेपर। फर्स्ट न्यूज़ है अनलॉक 3.0 तीसरे गाइडलाइन कल सुबह 5 बजे से लागू। 1 जुलाई से शादी में 40 लोग धर्मस्थल 4 बजे तक खुलेंगे। निजी वाहनों में सुबह 5 से रात 8 बजे तक भरवा सकेंगे पेट्रोल डीजल। वे ही धार्मिक स्थल खुलेंगे जहां पहला टीका लग चुका है। शादी समारोह वैवाहिक कार्यक्रम 1 जुलाई से मैरिज गार्डन, मैरिज हॉल्स व होटल परिसर इत्यादि में अत्यधिक 40 लोगों, 25 परिजन व अतिथि, 10 बैंड बाजे व अन्य 5 अन्य के साथ सतर्क शाम 4 बजे तक अनुमत होंगे। और पूजा सामग्री, प्रसाद, घंटी, चादर की इजाजत नहीं है मंदिरों में, धार्मिक स्थलों पर। कुछ भाजपा शासित राज्यों में 21 जून का भव्य आगाज करने के लिए एक दिन पहले कम किया वैक्सीनेशन। 20 जून को मध्य प्रदेश में लगी मात्र 1067 डोज और राजस्थान में 3.31 लाख डोज। राजधानी में 6 चौराहों पर ट्रैफिक लाइट मुक्त बनाने के लिए 700 करोड़ खर्च करेगी JDA। 18 लाख वाहन थ्रू गुजरेंगे, बचेगा 52 करोड़ का ईंधन। डीजल 65 पैसे 64 पैसे और पेट्रोल 74 पैसे महंगा। एक ही दिन में 2 बार बढ़े डीजल पेट्रोल के दाम। किसान आंदोलन, गुरुग्राम बॉर्डर जाम, दिल्ली फिर दूर। नई दिल्ली संयुक्त किसान मोर्चा ने शनिवार को आंदोलन के साथ महापूर्ण होने पर खेती बचाओ लोकतंत्र बचाओ के नारे के साथ राज्यों में राजभवन कूच का आह्वान किया। पुलिस ने दिल्ली गुरुग्राम बॉर्डर पर वाहनों की चेकिंग शुरू की। कई किलोमीटर लंबा जाम लग गया, वाहनों की लंबी कतारें लग गई। पहली बार टोक्यो ओलंपिक के लिए तैराक साजन की सीधी एंट्री। चार लाख से ज्यादा की आबादी को 10 महीने देरी से मिलेगा बिसरपुर प्रोजेक्ट से पानी। 563 करोड़ का प्रोजेक्ट। पृथ्वीराज नगर में पानी की टंकियां के फाउंडेशन तोड़ने का काम शुरू। SMS अस्पताल के गेट के बाहर किया प्रदर्शन। ब्लैक फंगस के मरीजों को नहीं मिले इंजेक्शन, जताया रोष। छात्रों की यूनिफॉर्म बदलने का निर्णय, राजनीतिक से प्रेरित देवनानी। जयपुर सरकारी स्कूलों के छात्रों की यूनिफॉर्म बदले जाने के मामले पर भाजपा विधायक वासुदेव देवनानी ने सवाल उठाया है कि इस निर्णय को राजनीति से प्रेरित बताया हुए देवनानी ने कहा कि पूर्व में भाजपा सरकार ने 17 साल से चली आ रही परंपरागत रेस में बदलाव किया था। वर्तमान सरकार ने सिर्फ 3 वर्ष में ही इसे पूर्ण बदलकर करोड़ों रुपए बर्बाद करने जा रही है। नेशनल डॉक्टर्स डे 1 जुलाई विशेष। रोगी के स्वस्थ होने में दवा से कम नहीं, डॉक्टर पर भरोसा। मच्छरों के बचाव के लिए पूरी बाजू व हल्के रंग के कपड़े पहने, मच्छरदानी का प्रयोग भी करें। कोरोना और वर्षा ऋतु, सर्दी, जुकाम व खांसी जैसे समान लक्षण 2-3 दिन से ज्यादा दिखे तो सतर्क हो जाए। रिसर्च स्टोरी, हाथ से लिखे यह मानसिक स्वास्थ्य के लिए औषधि की तरह है। मानसिक स्वास्थ्य के लिए, सेल्फ अवेयरनेस के लिए हाथ से लिखने को वैज्ञानिकों ने औषधि के बराबर माना है। 200 से ज्यादा शोधों में यह स्पष्ट हो चुका है कि नियमित रूप से हाथ से लिखने वाले का मानसिक स्वास्थ्य ऐसा न करने वालों की तुलना बेहतर होता है। काम की खबर, क्लास से लेकर जॉब तक सभी सवालों का जवाब है स्टडी पुल।
कोरोना काल में बेरोजगारी झेल रहे लोगों के लिए अच्छी खबर। स्टडी पुल एक ऑनलाइन एजुकेशन साइट है जहां आप न केवल ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं बल्कि योग्यता का इस्तेमाल कर अतिरिक्त आय भी जुटा सकते हैं। बेरोजगार घर बैठे नौकरी भी तलाश सकते हैं। यह 2018 में NASDAQ पर सूचीबद्ध है। 13 से 18 साल के बच्चों के लिए माइक्रो ट्यूटरिंग फीचर्स से अच्छा सब्जेक्ट टीचर ढूंढ सकते हैं। न्यूज फॉर यूज विंडो 11 में मल्टी डेस्कटॉप की सुविधा, फिल्में, वेब सीरीज भी मिलेगी। नए अपडेट में स्टार्ट मेन्यू अब स्क्रीन के बीच में होगा ताकि आप पिन किए गए ऐप्स को तुरंत देख सकें। आप एक साथ कई डेस्कटॉप चला सकते हैं। पसंदीदा कॉन्फ़िगरेशन पर क्लिक करें। यह विंडो उसी प्रकार से खुल जाएगी। अलग अलग डेस्कटॉप पर एक ही समय में काम कर सकते हैं। अलग अलग कंप्यूटर क्लाउड पर सिंक भी हो सकते हैं। पहली बार विंडो में आप एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड कर उनमें डेस्कटॉप पर भी चला सकते हैं। विंडो 11 स्टोर पर यूजर्स को फिल्में और वेब सीरीज भी मिलेगी। यूजर सीधे यहीं पर इन्हें रेट या खरीद सकते हैं। विंडो 10 का इस्तेमाल कर रहे यूजर इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। क्रिप्टो करेंसी को आसान भाषा में आम लोगों को समझाती है। सुर्खियों में क्रिप्टो वेडिंग और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स की उस नई पीढ़ी में है जो भविष्य में जुड़ी ट्रेडिंग चीजों के बारे में बताती है। वेंडी का वास्तविक नाम रोसेल है। वह अपने चैनल के जरिए ब्लॉकचेन, क्रिप्टो करेंसी, आने वाले सालों में डिजिटल करेंसी कैसे हमें वह वैश्विक बाजारों को प्रभावित करेगी, इसके बारे में बताती है। केवल काम के ऐप ही रखें वरना फर्जी ऐप चुरा लेंगे डाटा। वे सामान्य गलतियां जो अक्सर हम करते हैं। कोई ऐप इंस्टॉल करते समय जब भी आप आई एग्री या एक्सेप्ट पर नियम व शर्तों को पढ़े बिना ओके कर देते हैं तो उसी समय आप ऐप की अपनी गोपनीयता यानी प्राइवेसी जानकारी एकत्र करने की अनुमति दे देते हैं। आपके फ़ोन का सारा डेटा उस ऐप में सर्वर पर सेव होने लगता है। एक बड़ी गलती है जो अक्सर आप लोग करते हैं वह है कि जिस समय दुकान या स्टोर से मोबाइल खरीदते हैं उसी के कर्मचारी से कुछ ऐप इंस्टॉल करवाने लगते हैं। ऐसे में आपकी मर्जी के बिना ऐप को डाटा तक पहुंचाने की छूट मिल जाती है। फोन की सभी गतिविधियों ऐप के सर्वर पर भी सेव होती है। थर्ड गलती अक्सर फॉरवर्ड मैसेज, स्पैम मैसेज या किसी फ्लैश मैसेज में दिए गए लिंक, ऑनलाइन गेम, सर्वे, ऑफर और सेवाओं से जुड़े लिंक पर भी कभी बिना सोचे समझे क्लिक न करें। पूरी तसल्ली के बाद ही ऐसे लिंक्स को ओपन करें। गूगल पर कंपनियों और ऐप के बारे में अच्छे से पड़ताल करें। घर में पॉजिटिविटी लाते हैं रंग, सही हो चुनाव। हर रंग आंखों में सुकून देता है। रंगों का प्रयोग वैकल्पिक चिकित्सा के रूप में भी किया जाता है। दरअसल हर रंग का खास महत्व है, इसलिए अपने घर के लिए भी ऐसे ही रंगों का चुनाव करें जो सकारात्मकता बढ़ाते हो। आइए जानते हैं इन रंगों के बारे में। हरा और नीला रंग बेडरूम के लिए हरे और नीले रंग का सबसे उपयुक्त माना गया है। ये रंग मन को ज्ञात करने के लिए साथ ही अपने रिलैक्स महसूस करेंगे। नारंगी रंग डिजाइनिंग एरिया के लिए नारंगी, पीला, लाल या भूरा रंग उपयुक्त। ये रंग प्रकृति से जोड़ने के साथ ही भूख भी बढ़ाएंगे। लिविंग रूम हो खास। लिविंग रूम आपकी पर्सनैलिटी को दर्शाता है। इस रूम को अपने रेनबो रूम के रूप में डिजाइन कर सकते हैं जहाँ सभी तरह के रंग नजर आएंगे। अपने लिविंग रूम के डेकोरेशन में भी आप ब्राइट या लाइट कलर
को शामिल कर सकते हैं। स्टडी रूम के लिए स्टडी रूम ऐसा होना चाहिए जहाँ मन शांत रहे और एकाग्रचित्त होकर काम कर सके। स्टडी रूम के लिए लाल और नीले रंग को मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। ये रंग एनर्जी देंगे। टीन एंटरप्रेन्योर 12वीं और 10वीं में पढ़ने वाले श्रवण और संजय कुमारन ने सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन डेवलपमेंट कंपनी का सफल संचालन कर सभी को चौकित किया। यंगिस्थान स्कूल के दिनों में बनाई गेम्स डेवलपमेंट कंपनी। चेन्नई के श्रवण और संजय की कंपनी कंप्यूटर में दिलचस्पी स्कूल का एक प्रोजेक्ट तैयार करने के दौरान जागी और उसके बाद इन्होंने कोडिंग सीखी। तीसरी लहर की आशंका में चलते शॉर्ट हेयर ट्रेंड में सैलून अनलॉक होने के बाद चेहरों पर फिर लौटी रौनक। वर्ल्ड रिकॉर्ड अंडर वाटर योग का रिकॉर्ड। भारत के कमल कलोई ने वियतनाम में एक खास रिकॉर्ड बनाया। इन्होंने पानी के अंदर 4 मिनट तक सांस रोककर योग का 21 मुद्रा का प्रदर्शन किया। वीडियो देखें। यह वेबसाइट महाद्वीप कोटा के आधार पर किया क्वालिफाई। जूडो खिलाड़ी सुनील को मिला ओलंपिक टिकट। यूरो कप फुटबॉल कप चैंपियनशिप पुर्तगाल आज बेल्जियम संग अंतिम 16 मैच खेलेगा। रिकॉर्ड गोल पर रोनाल्डो की नजर। हॉकी इंडिया ने अर्जुन द्रोणाचार्य और ध्यानचंद रिकॉर्ड के लिए भी नाम भेजे। गोलकीपर श्री जयेश और दीपिका राजीव गांधी खेल रत्न के लिए नामित। समीक्षा। प्रधानमंत्री मोदी ने लिखा अयोध्या का विजन डॉक्यूमेंट। 20,000 करोड़ में बनेगी नई अयोध्या। 3 साल में दिखेगी विकास की तस्वीर। घर यात्रा। दोस्तों ने याद की बचपन की बातें। बचपन के यारों से मिल राष्ट्रपति ने लगाए ठहाके। राष्ट्रपति कोविंद विशेष ट्रेन से अपने गांव की यात्रा के लिए। ट्रेन में 15 साल बाद किसी राष्ट्रपति की यात्रा है। वे रविवार को कानपुर से बरोक जाएंगे। अब मानसून से आस। पोंग बांध 105, भाखड़ा भांगड़ा बांध 156 फुट खाली। पोंग भाखड़ा बीते 10 जिलों में 110 दिनों से नहीं मिला सिंचाई का पानी। 12 कलेक्टर ने किया निरीक्षण। सबसे लंबी वाटर टनल की खुदाई का काम पूरा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे मेरा दाही का आंकड़ा बाहर निकल सके। तो प्लीज़ इतना तो कर ही सकते हैं। तो इस वीडियो को खत्म में यही है। जय हिंद, जय भारत।